We are claiming that it will be much more than 25 crore people who will be participating in the strike on Saturday. And this estimation we are able to give because last time it was around about 20 crore workers who came on the streets. And this time because the farmers, agriculture workers have given a Grameen Bharat Bandh call by more than 175 organizations. And students, community also, which is facing tough time, campus after campus attacks are happening on students and teachers. And last night we saw the ghastly incidents what happened in Jawaharlal Nehru University, injuring several students and teachers. So they were already on their agenda of a fee hike and on the issue of no commercialization of education. They were already agitating on their students' demands, education demands. And now naturally they are very upset the way after Jamia, Aligarh Muslim University, then all the campuses came on street when there was vandalism there and they were attacked. And yesterday JNU students and teachers were attacked. So the student community had already taken a decision about, I think about 10 days back when they held their press conference and they announced that they will continue their campaign on their agenda, and on 8 January they will give solidarity to the working class and they will observe strike action in the campuses also. So while student community and now the kind of pressure on them and the beatings and brutality happening against them, so the campuses, we will have support from the teaching community, we will have support, and the people angry because of policies of the government, we will get all that support. And that is why we are underestimating when we are saying about 25 crore, it will be much more than 25 crore people who will participate. This estimation is also because we succeeded in having conventions in all the states. And most of the sectoral federations, they met jointly, and notices of strike have been served. So including state government employees, including some places solidarity from central government employees, and then of course the strike overall in industrial areas, we did all that preparations. And propaganda has been immense. Postering, wall writing, pamphleteering has been immense, not only among our constituents, the workers. We have gone beyond that, going to people and the bastis. Also, there is lots of anger, as mentioned by our friend also, that Indian Labour Conference is not held, tripartism is being crushed, bipartism is not being respected and ignored. In that background, the way codification is being forced upon us, that adds to the anguish of the formal as well as informal economy workers. So that is an issue we have raised in our campaigns also. And government is on the sales spree, selling all our natural assets, our natural resources, our indigenous industry, our infrastructures. It may be roadways, it may be railways, it may be in oil sector, defense. And it may be defense, they wanted to corporatize it. And you already know they have already decided about selling BPCL. 100% they are talking Air India to be sold fully. Already 12 airports have been sold. Then platforms, railway platforms are being auctioned. About 150 private trains are supposed to be run. Tejas is already on the railways, running on our railways. We also know that trains like Rajdhani are stopped and Tejas is given priority. So these private trains will be having huge profits. They will be given priority, and common man's trains and other people's trains to be run by the government of India, they will not have priority. Services are suffering over there. BSNL MTNL merger is already announced. 93,600 as per date, the people have been forcibly made to leave jobs. It is VRS, they said. We say that you have taken away their jobs. And railways, some more facts will be told by our friends who will be speaking. Banks, they didn't listen. Merger has been followed.
insurance sector is under pressure. Many places the power sector under privatization, roadmap for road transports also in several states, this is being pursued. So in the face of all these policies where codification means taking away our hard-won labor rights for a struggle of 150 years, I should say, we began in 19th century. We got Factory Act in 1881. From 1881 onwards, whatever through the struggle of working class in India, we had the legislations and we got several of the rights in Indian Constitution through that. And then through legislations in Parliament and Assembly, we had several laws in favor of workers. They all are supposed to be snatched through this forcible codification. Code on wages, you already are aware, has been passed. Now rules are being framed. And in the rules, they said, 15th Indian Labour Conference, they said ILC will be taken note of. But in the code, they haven't said. But if they have said in role, then that means not what Santosh Gangwarji said in the Parliament about 178 rupees per month will be the wages, which comes to 4,628 rupees. We have been demanding 18,000, which we upgraded as 21,000. But if you look at present day price index, it goes much more than that. So then if ILC is to be taken note of, then it can't be 4,628 rupees, which Labour Minister, while announcing code on wages, he said, but it will be naturally as per price index and ILC, it should be 21,000 plus and not less than that. Code on safety is already in Parliament Standing Committee. We trade unions have already represented our viewpoints there. We will be on streets also. Code on IR and code on social security is also in the anvil. Our other friends will speak about that. That is also attack on the safety and security of workers and social security to be snatched away, whatever existing social security we have. So it's not to give social security to everybody. It is to finish off whatever the social security we have, to weaken that social security. So we are placed in such a situation, and that is why every section is facing turmoil, and that's why farming community, farmers and agriculture workers also have come on the streets. And with their Grameen Bharat, it will become really, we are hoping maybe 14 to 15 states will be complete band type situations, and rest of the states it will be successful strike action with lots of mobilization on streets. Mobilization will be there in almost all the states, but band like situation, nothing moving. We are expecting 14 to 15 states will be in total band like situation where markets will also close, and the rest of the states, this I am saying from our ground reports, we all have been traveling, all of us and all of our colleagues who are not present in the press conference today, all of us have been on toes since 30th September, and we are telling you the ground reality. Unfortunate part is that the government of India, instead of addressing this issue, is diverting the attention of whole nation in the name of debate on CAA, debate on NRC, debate on NPR, and bringing a fear psychosis in the minds of the people. They want that debate to continue and continue with the people's fear psychosis. And similarly, the way they have attacked the students and all, they are trying to change whole narrative in the country. They are trying to avoid all those bread and butter issues of the people. But we, the trade unions, whereas we are aware CAA is against Indian Constitution, NRC, NPR, is also nothing different than CAA. All these three will be clubbed together, and the government documents and the government statements have been very clear on this thing. So that is causing a great anxiety in the minds of people. We trade unions also had given our statements as far as these issues are concerned. We had unitedly given our statements on that also when all that episode happened, when Jamia and then AMU and then attack in UP, the way the things have been happening all over India. We understand that. So they want only that discourse. They do not want to discuss with us. Group of five, which was constituted during Arun Jaitley being finance minister, that met us only before our first general strike, 2nd September 2015, and that was also to make us appeal, don't go on strike.
and he didn't address our agenda, and so we went on strike. After that, no group of minister, nothing ever happened. So that reality we know very well. So we know that the diversionary tactics is being applied by the government, and fear psychosis not only in the minds of minorities, fear psychosis is in the minds of general, common, poor people of all communities, of religious group, all cultural groups, all geography in the country. That kind of fear psychosis is being created by this government, and they don't want people to talk about their own issues. But we want to assure through you, the media, we want to assure the people that we trade unions, while we'll be opposing divisive politics and polarizing politics of the government, exposing their designs of attacking Indian constitution, disturbing its plurality, diversity, or centuries old great civilization of our country. They have attacked all that, while we will be definitely, we are and we will be addressing that issue, but we will not let the government to lose the focus of what huge majority of Indian population is asking for: controlled recession, handle economy, give us jobs, no joblessness, and all the issues related with us on our labor rights, on our pensions, on our social security. All those issues are dear to every common man, to whichever community and religious group they belong to. We will not let the government to lose the focus. So 8th January will be made as a memorable historic strike. And then after 8th January, we will review how the things have to go. We are very clear, this government has to change the policies. If the government doesn't change the policies, people will do which the people have been doing. But whenever the chance comes, they will have to bundle their clothes and go back from where they came. They can't rule this country by attacking constitution as well as not addressing the issues of people, Indian citizen, rural or urban. This I want to say, and now I give floor to Harbhajan ji on this. Jaisa ki mere se purv vaktaon ne aapke samne 8 tarikh ko jo pure desh mein ek din ki hartal, देश का 50 करोड़ मजदूर और उनके साथ किसानों की 175 यूनियन मिलकर और स्टूडेंट यूनियन ने भी ऐलान किया है कि हमारे इसको समर्थन करेंगे, उसके लिए आपके बीच में आज हमने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है ताकि हमारा मैसेज, हम क्यों हड़ताल पे जा रहे हैं, और उसके लिए मेरे से पूर्व वक्ताओं ने कोशिश की है क्लियर करने की। जैसा कि आपको मालूम होगा कि हमने पिछले साल जनवरी में 8 और 9 तारीख की 2 दिन की हड़ताल की थी, और वो 2 दिन की हड़ताल पर हमारा कोई लंबा चौड़ा मांग पत्र नहीं है, 12 सूत्री मांग पत्र है हमारा, और उस 12 सूत्री मांग पत्र से हम सरकार से ये मांग करते आ रहे हैं सीधे शब्दों में कि देश में बेरोज़गारी इतनी बढ़ रही है कि आप कृपया करके, जो आपका यूएन असेंबली में कमिटमेंट है कि हम डिसेंट जॉब सब बेरोज़गारों के लिए क्रिएट करेंगे, वो डिसेंट जॉब कब क्रिएट करेंगे? जिनके हाथ में डिसेंट जॉब हैं, उन डिसेंट जॉब को भी आप रफ्ता रफ्ता हमारे हाथों से खोंस रहे हैं, और बेरोज़गारी इतनी बढ़ने की वजह से देश के अंदर ऐसे हालात खड़े हो गए हैं कि जो लोग बाग किसान तो आत्महत्या करने पर बिल्कुल उतारू हैं, वो आत्महत्या कर रहे हैं, मजदूर भी भूखे मर रहे हैं, उनके लिए रहने की जगह नहीं है, खाने के 2 टाइम का उनके पास साधन नहीं है। तो हम कहते हैं कि भाई आप जॉब क्रिएट कीजिए, जॉब क्रिएट नहीं कर रहे, जो जॉबें लगी हैं उनको भी खोंसने का काम कर दिया है, महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, जो इन्होंने 100 दिन का वायदा किया था कि महंगाई को कंट्रोल कर लेंगे, महंगाई को आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, जो प्रॉफिट मेकिंग कारखाने हैं उनको आप कौड़ियों के भाव में देसी और विदेशी कंपनियों को बेचने का वायदा कर रहे हैं। तो लिहाजा हमारा 2 दिन की जो हड़ताल हुई थी जनवरी में, वो बहुत कामयाब हड़ताल थी, और देश के तकरीबन, हमारी रिपोर्ट नहीं कहती है, वो एम्प्लॉयर्स की रिपोर्ट बोलती है कि 20 करोड़ से ज़्यादा देश के मजदूरों ने उसमें भाग लिया था, परंतु सरकार के कान पर जूं नहीं रेंग रही है। सरकार का सिर्फ एक ही एजेंडा है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के ऊपर वो एक देश में ऐसा वातावरण क्रिएट करना चाह रहे हैं कि विदेशी पूंजी और देश के जो कॉरपोरेट हाउस हैं उनके लिए ऐसा वातावरण बन जाए कि कोई भी लेबर लॉज
उनके बिजनेस के अंदर आड़े नहीं आना चाहिए। अभी तक देश की आज़ादी से पहले और देश की आज़ादी के बाद जो 44 श्रम कानूनों को हमने संघर्ष के बाद प्राप्त की है, कुर्बानियों के बाद प्राप्त की है, उन चारों 44 श्रम कानूनों को सरकार चार कोड में बदलने के लिए ऑलरेडी आमादा है और उन्होंने उसको पार्लियामेंट के टेबल पर भी रख दिया है, जिसमें से एक वेज कोड को लोकसभा और राज्यसभा ने उसको पास भी कर दिया है, उसका गजट नोटिफिकेशन भी हो गया है। बाकी तीन कोड ऑलरेडी पार्लियामेंट पर हैं और उसके अंदर उसको अमेंड करने के बाद जब कोडिफिकेशन हो जाएगा, देश का कोई भी कामगार यूनियन बनाना संभव नहीं रहेगा। और अगर यूनियन बन जाएगी तो वो अपनी मांग को जहां पर मालिक जाति करेगा, मानने से इंकार करेगा, जो उसका लास्ट हथियार है कि वो हड़ताल पर जाएगा, उस लास्ट हथियार पर भी अटैक कर दिया है कि वो हड़ताल कर ही नहीं पाएगा। और उसमें जिस दिन नोटिस देगा, पहले सिर्फ एसेंशियल कैटेगरी देती थी, अब दोनों कैटेगरी नॉन एसेंशियल वालों को भी कंपलसरी कर दिया है कि नोटिस देंगे, और जिस दिन नोटिस देंगे उस दिन रिकंसिलेशन डीम टू हैव बीन स्टार्ट। और ड्यूरिंग दैट रिकंसिलेशन उसका अपर लिमिट नहीं है कि वो कितने टाइम में उसको अपने डिस्पोजल करेगा, कमेटी बने या ना बने, परंतु ड्यूरिंग रिकंसिलेशन कोई भी यूनियन हड़ताल पर नहीं जा पाएगी, और अगर वो जाएगी तो उनको 2 महीने से 6 महीने की कैद और 20,000 से 2,00,000 रुपए का जुर्माना, और दोनों को इकट्ठा भी किया जा सकता है। कि ऐसा वातावरण अंग्रेजों के टाइम पर उनकी हिम्मत नहीं थी करने की, परंतु ये हमारे हाथों द्वारा चुनी हुई सरकार जो कहती है कि हम गरीबों की सरकार हैं, गरीबों के लिए बनी है, ये कॉरपोरेट हाउस के लिए काम कर रही है, विदेशी कंपनियों के लिए काम कर रही है। हमारा तमाम देश की आज़ादी के बाद जितना भी पब्लिक सेक्टर ने, गवर्नमेंट सेक्टर ने इस देश को तरक्की दी है, जो जो डिपार्टमेंट हैं, चाहे वो रेलवे है, चाहे वो डिफेंस है, डिफेंस के जितने 91 फैक्ट्रीज हैं उनकी जो तोप, गोले और बारूद बनाते हैं देश की रक्षा करने के लिए, और रेलवे जो 2,500 देश की पब्लिक को रोजाना 25,000 गाड़ी चलाकर उनको ट्रांसपोर्ट करता है सस्ते साधन में, और ऐसे रोडवेज है, एयरवेज है, एयरपोर्ट हैं, जितने भी ऑयल कंपनीज हैं, ONGC है, जो प्रॉफिट में चल रहे थे, वो सारे के सारे कौड़ियों के भाव में विदेशी कंपनियों को 100% हमारे देश में विदेशी निवेश के लिए सरकार ने फैसला ले लिया है। और हम कोशिश कर रहे हैं, देश के तमाम मजदूर संगठन, हमने कभी मांग नहीं की कि आप ऐसा कानूनों को बदलकर पूंजीपतियों के आगे सरेंडर कर दें वर्किंग क्लास को। बिना वर्किंग क्लास के खून और पसीने के आज तक ना देश ने तरक्की की है, ना आने वाले समय में करेगा। और इतना अनरेस्ट है देश के अंदर, ना सिर्फ वर्कमैन के अंदर, परंतु किसानों के अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर, पूरे शहरी जितने भी हमारे नागरिक हैं उनके अंदर ऐसा वातावरण इस सरकार ने क्रिएट कर दिया है कि जो ये चाहते हैं कि भी देश के अंदर एक मुफ्त राज जो है वो इनकी पार्टी का हो जाए, और उसमें कॉलिशन गवर्नमेंट को भी धक्का देंगे अगली जो प्लानिंग है इनकी, और देश में एक ऐसा वातावरण बना दिया है इन्होंने कि उसको ऐसा इमोशनल ब्लैकमेल करने लग गए देश की जनता को, धर्म के नाम के ऊपर उनको बांटना शुरू कर दिया है। और देश की जो मुख्य मुद्दे हैं, जिनके भी बेरोजगारी है, महंगाई है, और लोग बाग जो हैं स्कूलों में बच्चों को मास्टर नहीं है, सरकारी स्कूल बंद हो रहे हैं, और इलाज के लिए हॉस्पिटल जो हैं वो प्राइवेट हाथों में भेज दिए गए हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर सरकार को जो काम करना चाहिए, जो उनका संवैधानिक जिम्मेवारी है चुनने के बाद, कि ये सारी फंडामेंटल जो हमारी जो बुनियादी मांगे हैं उनको टॉप प्रायोरिटी पर सरकार पूरा करे, उनको दरकिनार करते हुए देश के अंदर ऐसा वातावरण खड़ा कर दिया है। तो इसके लिए हमने जो दिल्ली में पार्लियामेंट के ऊपर बहुत बड़ा जलसा किया था 30/9 को, उसमें हमने वहाँ से ऐलान किया था कि हम एक दिन की हड़ताल पर जाएंगे अगर सरकार हमारे से बात नहीं करेगी तो। परंतु आपको जानकर दुख होगा कि अभी हमारे को 2 तारीख को लेबर मिनिस्टर ने अपने घर पर बुलाया नए साल में, और उस वक्त उन्होंने अपना कहा कि आप बताइए क्या कहना चाहते हैं। तो हमने ये सारे इश्यूज उनके सामने रखे कि भाई आप ESI को बेचने जा रहे हैं जिसमें एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर का पैसा है, गवर्नमेंट का कोई पैसा नहीं है उसमें, परंतु उन हॉस्पिटलों को, उन डिस्पेंसरियों को जो आम गरीब आदमी अपने उसमें इलाज कराता है उसको प्राइवेट हाथों में हैंड ओवर करने जा रहे हैं। PF जो वर्कर का अपना खून पसीने का पैसा है उसको अभी 1,000 रुपये पेंशन नहीं दे रहे हैं उसके अंदर बड़ी मुश्किल से, और प्रधानमंत्री जी ने इलेक्शन से पहले ऐलान कर दिया कि देश के 43 करोड़ वर्कर को 3,000 रुपये पेंशन मिलेगी। कब मिलेगी? वो 40 साल के बाद मिलेगी। 40 साल के बाद देश में कौन सी सरकार रहेगी? Nobody knows about that। और इस तरीके का लोगों को बेवकूफ़ बनाकर, इमोशनल ब्लैकमेल करके, और ऐसे ऐसे वातावरण खड़े कर दिए हैं कि अब देश को
रिलीजन बेस पे बांटना शुरू कर दिया, हिंदू मुस्लिम सारे चैनलों के ऊपर। हम तो बड़े ताजुब में हैं कि हमारे एक हमारे लिए यही गरीब आदमियों के लिए सबसे बड़ा साधन था प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जो हमारी बात को हमारी आवाज़ को आम देश और दुनिया में पहुंचाने का काम करता था, उसमें पाकिस्तानी हिंदुस्तान चलता रहता है। तो इसलिए चैनल देखने बंद ही कर दिए हैं कि भाई ये पाकिस्तान हिंदुस्तान हमारे को क्या लेना देना पाकिस्तान से, हमारे देश में अनार्की फैली हुई है, सरकार सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो इस वातावरण में हमारे पास कोई चारा नहीं है, हम कोई प्रोफेशनल हड़ताल करने वाले नहीं हैं, हम नहीं चाहते कि देश को इस तरीके से पीछे धकेला जाए, परंतु सरकार जो है वो अमादा है और हमारे से सुनने को तैयार नहीं है। 2 तारीख को लेबर मिनिस्ट्री की तरफ से कोई पॉजिटिव रिप्लाई हमारे सामने नहीं आया, उन्होंने कहा कि नहीं आप आ जाइए मेरे पास, देख लूँगा, बात कर लूँगा। हम पिछले 15 से बात कर रहे हैं लगातार, और आपको मालूम होगा कि 15 के बाद अभी तक जो इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस सबसे बड़ा त्रिपक्षीय वार्ता का एक हमारे पास फोरम है, उसकी अभी तक मीटिंग नहीं बुलाई है, और सरकार चाहती नहीं है उसको इन इश्यूज को 12 सूत्री मांग पत्र को रिजॉल्व करने का। अभी 2 मांग पत्र और उसमें हमने ऐड कर दिए हैं कि सर हमारे देश में लोग बाग भूखे मर रहे हैं, रहने को जगह नहीं है, सर्दी में मर रहे हैं पटरियों पे पड़े हुए। ये इन्होंने एक नया छोड़ दिया नया इशू कि भाई वो अपना CAB जो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट लिया है, उससे हम जो जितने भी हमारे दूसरी कंट्रियों में नियर बाई पाकिस्तान बांग्लादेश और अफगानिस्तान में जो हिंदू मुस्लिम हिंदू सिख और जैन जो रह रहे हैं उनको हम अपने देश में बुलाएंगे। अरे ये इशू कहाँ से आ गया, किसी मैंडेट नहीं था आपके पास, ये कहाँ से इशू लेके आ गए? जो इशू हैं उनके ऊपर कोई भी सरकार जो है सीरियस नहीं है, और अभी किस तरीके से JNU के अंदर घुसकर लड़के लड़कियों को जो बेचारे पढ़ रहे हैं अपने माँ बाप के खून पसीने की कमाई से, उनको इतने निर्दयी तरीके से मारा है, जो मेरे ख्याल से अंग्रेजों की हिस्ट्री को भी पीछे छोड़ दिया है। तो ऐसे हालात में अभी हमारा आपके थ्रू ये कहना है कि अभी हम 8 तारीख को एक दिन की हड़ताल जा रहे हैं, और क्योंकि रेलवे को भी इन्होंने 600 स्टेशन बेचने के लिए फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच में अप्रूव करा लिया, जो हमारे बीच में अभी जेटली जी नहीं है, वो अपनी फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच में पढ़ गए इन द नेम ऑफ डेवलपमेंट 600 स्टेशन को बेचा जाएगा 99 ईयर्स के लिए लीज के ऊपर। और एक हबीबगंज स्टेशन बेचा है 300 करोड़ में, पहले उसको 46 साल के लिए बेचा था, अब उसको 99 ईयर के लिए कर दिया, उसी को एक्सटेंड कर दिया उसकी टर्म्स ऑफ रेफरेंस अमेंड करके, और ऐसे ही कह रहे हैं कि 150 गाड़ियों को बेचा जाएगा। जो गाड़ियाँ हमारे पास हैं उनको और टाइमली चलाएं, उनको उसको सस्ते और उसका किराया ना बढ़ाएं, तो वहाँ तक तो समझ में आता है, परंतु अब ये प्राइवेट गाड़ियाँ देकर आप उनका किराया अगर आप देखें, जैसे एयरलाइन के अंदर लूट है, एक एक घंटे में किराया बढ़ रहा है, इसी तरीके से ट्रेनों में भी किराया बढ़ेगा। जो हमारे देश का गरीब आदमी है जिसके लिए ये सस्ता साधन है, जो सरकार की जिम्मेवारी है कि वो ट्रांसपोर्ट मुहैया कराए लोगों के लिए, वो सारा का सारा आने वाले समय में रेलवे को भी बेचने के लिए तैयार है। इन्होंने लास्ट बजट में 1,02 करोड़ रुपए का डिसइन्वेस्टमेंट तय किया है, उसमें सारी की सारी कोल माइनें बेच रहे हैं। पिछली जो सरकार को इन्होंने बदनाम करके फेंका था, वो कोल माइन की बोलियों के ऊपर बेमानी हुई, इसलिए इन्होंने कहा था कि उसमें करप्शन है। 2G के अंदर इन्होंने कहा बहुत बड़ा घपला हुआ, इसलिए वो बेमान गवर्नमेंट है, परंतु अभी ये खुद उन कोल माइन्स को बेच रही है ओपन मार्केट में बोली लगाकर, सारे PSU को बेचना शुरू कर दिया है। जैसे मेरे से पूर्व बहन अमरजीत ने बताया कि BSNL और VSNL को मर्ज करके 93,000 वर्क कर्मचारी को VRS पर धकेल रहे हैं। सिमिलर वे में 91 फैक्ट्रीज को बंद करके डिफेंस की, उनके भी तकरीबन 90,000 से ज़्यादा कर्मचारियों को सरप्लस कर दिया है, और उनका जो 93 कंपनियाँ हैं उनको कोई ऑर्डर देना बंद कर दिया है। तो इस तरीके का देश के अंदर जो वातावरण इस सरकार ने बनाया है, देश के कामगार के पास हमारे पास सरकार चुनने का अधिकार जरूर है, परंतु अगर सरकार चुनी जाए और वो पैसे वालों के लिए काम शुरू कर दे, तो हमारे पास फिर और कोई चारा नहीं है। हम एज ए प्रोटेस्ट देश के आम नागरिक के सामने और देश और दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि सरकार जो है वो पूंजीपतियों के लिए काम कर रही है, आम देश के नागरिक के हकों के ऊपर हमला कर रही है, बजाय कि उसको बचाने के। सरकार हमेशा कस्टोडियन होती थी लेबर वर्कर का, जो सबसे कमज़ोर स्टेक होल्डर है देश की तरक्की के अंदर, परंतु अब ये फैसिलिटेटर बन गई है सरकार ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर, जो देश के पूंजीपति हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ
मैं जो अपनी बात आपके सामने रखी है, मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी तरफ से हमारी इन बात को आम देश के नागरिक तक पहुंचाने का काम करेंगे और 8 तारीख की हड़ताल बहुत सफल हड़ताल होगी। और अभी जो एक रात को एक नया काम इन्होंने शुरू कर दिया कि जेएनयू के अंदर बाहरी गुंडे आकर और मुंह पर निकाब बांधकर पुलिस की मौजूदगी में और ऐसे बच्चों के ऊपर अंदर हमला कर दिया जिसका वो स्टूडेंट लड़की प्रेजिडेंट है, उसके सिर को इतनी बुरी तरह से उसके 20 टांके आए हैं, वो हॉस्पिटलाइज थी और 20 टांके लगाकर हाथ में प्लस्तर करके छुट्टी कर दिया है एम्स ने, जाइए अब घर में जाकर लेटिए। और जिसके जरा से चोट लग जाए वो हफ्ता भर तक आईसीयू में पड़ा रहता है, ये हेड इंजरी है और हेड इंजरी में उसको टांके लगाकर और उसको बाहर निकाल दिया। ऐसा वातावरण देश में इन्होंने खड़ा कर दिया है, जो अंग्रेजों का वातावरण है उसको दोबारा दोहराना चाह रहे हैं। तो हम देश के नागरिकों को बताना चाहते हैं, हमारे हिंदुस्तान के नागरिक ना अंग्रेजों से डरे थे ना इस सरकार से डरने वाले हैं। अभी 8 तारीख की हड़ताल सफल होगी, उसके बाद फिर बैठेंगे, फिर अगला भावी कार्यक्रम आपके बीच में लेकर आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। यह है जो देश के आम मजदूर वर्ग, कोई इसको बाहर नहीं है, ये एक सरकारी ट्रेड यूनियन उसके बाहर है, आरएसएस वाले, ये छोड़ के कोई बाहर नहीं है। ये लोग देश का डिस्ट्रक्शन के खिलाफ लड़ रहा है और वो लड़ाई का चरण में, ये हड़ताल एक चरण में है। ताकि सिद्धू जी ने, अमरजीत ने, अशोक भाई ने आपको डिटेल बता दिया कैसे खत्म करना है, कुछ बढ़ नहीं रहा। पिछले 70 साल में जो बना गया है वो एक पर एक उसको बेच रहा है, उसको खत्म कर रहा है। और इसी प्रक्रिया में देश को बी औद्योगिकीकरण, बी इंडस्ट्रियलाइजेशन की ओर ले जा रहा है। रोजगार तो आसमान से टपकेगा नहीं, इतना बेरोजगारी है, बड़ा समस्या है, लेकिन रोजगार तो आसमान से टपकेगा नहीं। आप खुद ही अपने आर्थिक नीति के चलते बी औद्योगिकीकरण के उधर डीइंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ धकेल रहे हैं। इस सरकार के एडवाइजर, जो बीजेपी सरकार के पहला चरण में जो एडवाइजर थे, वो भी बोल रहा है जो इकोनॉमी अभी आईसीयू में है। आज एक अर्थनीति को सुधारने के लिए जो रास्ता अपनाना चाहिए, ये सरकार ठीक उल्टा हाथ चल रहा है। ऐसा नहीं है जो सरकार नहीं समझता है क्या करने से फिर इकोनॉमिक स्लोडाउन से निकल सकता है, समझता है, लेकिन इकोनॉमिक स्लोडाउन खत्म करना उसका एजेंडे में नहीं है। वो उसको चंदा देने वाले का जेब भरना चाहते हैं और वो जेब से घूम के उसका पास भी कुछ आ जाए, यही चाहते हैं। और इसीलिए देखिए जो देश में इन्वेस्टमेंट घट रहा है, लेकिन कहां बढ़ रहा है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बढ़ गया है जिसमें एक रोजगार भी पैदा नहीं होगा, लेकिन शेयर मार्केट में सट्टा खेल के लोग पैसा कमाएगा। और ये पैसा कमाने में जिसको पास कमाएगा दूसरे किसी का जेब खाली होगा, यही नियम है, कोई नए संपदा पैदा नहीं होगा। ये है डिस्ट्रक्टिव पॉलिसी जो एक देश के, हिंदुस्तान जैसा देश, इतना बड़ा देश, ये देश के आर्थिक अर्थनीति को जो पल पल में हम लोग बनाया था पिछले 70 साल में, एकदम डिस्ट्रक्शन की ओर ले जा रहा है। ये सरकार देश के जनता का वोट में चुना हुआ है, लेकिन काम कर रहा है विदेशी पूंजी और उसका इंडियन कॉर्पोरेट एज देयर जूनियर पार्टनर्स। सो इसको खिलाफ मजदूर वर्ग सबसे पहले चोट आ रहा है मजदूर वर्ग के ऊपर, इसीलिए वो मैदान में है। समाज के अंदर सबसे संगठित ताकत है, इसीलिए वो मैदान में है और हमें हड़ताल कर रहा है। व्यापक हड़ताल होगा और यह हड़ताल से दूसरे चरण में संघर्ष में जाने का कहे, आज हमें इस स्थिति में आ गया जो ये लोगों को समझा के बुझा के कुछ होने वाला नहीं। ये लोग क्या कर रहा है अभी, वो संक्षेप में बोलना चाहते हैं जो अभी लोग समझ रहा है तो उसको दिमाग घुमाओ। नागरिक संशोधन लाया, एनआरसी लाया, एनपीआर लाया, जिसको खिलाफ भी ट्रेड यूनियन ये साजिश समझ गया बोल के आवाज बुलंद किया। और यही विभाजन और जहरीला वातावरण को देश में बनाए रखना चाहते हैं और उसी का एक हिस्सा है कल जेएनयू में जो हमला हुआ है। ये जहरीला टकराव के वातावरण, सबके अंदर एंग्जाइटी रहे, ऐसा वातावरण बने रहे, और वो जो अपराध कर रहा है देश के प्रति उसका तरफ कोई ना देखे, ऐसा एक परिस्थिति में पूरा देश को ले जाना चाहते हैं। ये एक तरीका से देश के साथ विश्वासघात है
और ये विश्वासघात के खिलाफ जो सरकार कर रहा है, डोनर्स के लिए कर रहा है, वोटर्स को न कोई परवाह नहीं है, ये चंदा देने वाले को लिए उलझा हुआ है, जनता के लिए देश के लिए कोई परवाह नहीं है, ये अन्याय के खिलाफ हम हड़ताल में जा रहा है। और यह हड़ताल व्यापक समर्थन मिल रहा है, ना केवल मजदूर, किसान, छात्र, जनता के हर हिस्सा जो आज का दिन में सड़क पर है, सड़क पर होते हुए वो ऐलान करते हैं जो 8 तारीख दिखाना है ये सरकार, वो दिखाने वाले काम करेगा। देश के जनता व्यापक जगह में चारों तरफ समर्थन मिल रहा है और इसी हड़ताल से हम लोग ये नीतियाँ और इसको बदलने के प्रक्रिया में और ज़्यादा जुझारू संघर्ष के तैयारी देश के मजदूर आंदोलन करेगा। सिद्धू जी ने इशारा कर चुका है, हम आपके यही रिक्वेस्ट करना है, जो लेबर वाला मुद्दा तो नॉर्मली मीडिया का सब्जेक्ट नहीं होता है, खुले बोल रहे हैं, आपको भी क्या करना है, आपको लिए तो मुश्किल है, जितना श्रम कानून बदलने के चलते जो नौटंकी कर रहा है, हमला आया है आपका लिए जो कानून बना था उसका ऊपर भी, वर्किंग जर्नलिस्ट, न्यूज़पेपर एम्प्लॉइज, उसको भी बदल रहा है और कोड में जो लाया है उसी का जो आपका प्रोफेशन स्पेसिफिक जो समस्या है एक को भी अटेंड नहीं किया, निकाल दिया सब कुछ, कहे वो चाहते हैं जो मीडिया उसका कब्जे में रहे, वो चाहते हैं मजदूर उसका कब्जे में रहे, उसके ऊपर बंधुआपन थोपना, इसलिए श्रम कानून बदलो सो दैट कॉरपोरेट और बड़े पूंजीपति विदेशी पूंजीपतियों ने खुलेआम लूटपाट कर सकता है देश के ऊपर, ये लुटेरा का चौकीदार बन चुका है आज का सरकार और उसको खिलाफ ये संघर्ष है। और ये संघर्ष में मजदूर वर्ग ने संघर्ष शुरुआत किया था 1991 से, लेकिन ये एक वेलकम स्थिति है जो आज देश के किसान भी सड़क पे उतर रहा है, स्टूडेंट भी उतर रहा है, यूथ भी उतर रहा है, महिला भी उतर रहा है, तो ये एक पॉजिटिव स्थिति है जो देश के मजदूर आंदोलन का लगातार संघर्ष के प्रक्रिया एक नया स्थिति जन्म दिया है। और 8 तारीख का हड़ताल में इसका रिफ्लेक्शन होगा, हम चाहेंगे आप जितना चाहे संभव हो इसको कवर कीजिए, यही रिक्वेस्ट के लिए प्रेस वार्ता बुलाया गया था, आपको धन्यवाद जो आप आया, कम से कम सुना हमको, कल पेपर में क्या आएगी क्या नहीं आएगा तो देखने वाली बात है, कम से कम सुना, थैंक यू। ये 8 तारीख की जो हम सब मिलकर हड़ताल का आह्वान करने जा रहे हैं, ये अब तक की सभी हड़तालों से बड़ी हो, पिछले 29 साल से जो ये आर्थिक सुधार के नाम से ग्लोबलाइजेशन की पॉलिसीज को लाए थे और जिसको सभी सरकारों ने हमारे देश के ऊपर थोपा है, भाजपा मोदी सरकार बड़े ताबड़तोड़ ढंग से, बड़े तीव्र ढंग से हम लोगों पर, वर्किंग पीपल पर जोरदार हमले कर रहे हैं। नतीजा है कि आज ये इनकी पॉलिसीज़ फेल हो गई हैं और किसी भी सेक्टर में, उद्योग में, कृषि में, गवर्नमेंट सेक्टर में, कहीं भी ये रोज़गार देने के लायक नहीं, सभी रोज़गारों को आज 45 साल पिछले जो है वो टॉप पर बेरोज़गारी है। इनकी जो प्रायोरिटी है मोदी सरकार की, वो प्रायोरिटी सिर्फ इक्का दुक्का जो बड़े घराने हैं, कॉरपोरेट हाउसेस हैं, उनके लिए, वर्किंग क्लास का, किसानों का, आम जनता का इनको कोई परवाह नहीं है। नतीजा है आज जो अर्थव्यवस्था है वो रसातल में है, ये हमारे पब्लिक सेक्टर को बेच रहे हैं और ऐसा नहीं है कि उसको किसी राष्ट्रीय हित में, जनता के हित में, वो पैसा भी कॉरपोरेट घरानों के हाथ में दे रहे हैं, बैंक, RBI, ये सब हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में
रोजगार नहीं है, न्यूनतम वेतन देने से इन्होंने इनकार कर दिया है, और काम के जो 8 घंटा सारी दुनिया में जो मान्य नियम है, मजदूरों ने लड़के जो अधिकार लिया है, उसको भी ये 9 घंटा करने जा रहे हैं। और वास्तविकता तो ये कि 12-12 घंटे काम देकर भी न्यूनतम वेतन नहीं दिया जा रहा है। हायर एंड फायर फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट तो रोजगार नहीं दे सकते, लेकिन लात मार सकते हैं। ये अधिकार, ये हमारे जो बड़े कुर्बानियों से जो हमने अधिकार अर्जित किए थे, उनको भी 4 लोअर कोर्ट जो पूंजीपतियों के मालिकों के कॉरपोरेट घरानों के हित में स्वार्थ में उसको ये ला रहे हैं। तो ये सब स्थिति मांग करती है कि इसका प्रतिरोध हो, इसका प्रतिरोध हो। तो ये जो स्ट्राइक होने जा रही है, ये अब तक की मैंने कहा सबसे बड़ी स्ट्राइक होगी। वर्किंग क्लास का के अंदर जबरदस्त रोष है, किसानों का खेतिहर मजदूरों में आत्महत्या, सुसाइड्स, ये डबल आमदनी की बात कर रहे हैं, लेकिन वो तो डबल से नीचे जा रही है। तो ये स्थिति, ये विकास और जनतंत्र की बात करते हैं, आज उतना ही विकास है जहाँ मजदूर वर्ग अपनी आवाज़ को उठा रहा है, उतना ही जनतंत्र हमारे लिए बचा है। ये स्ट्राइक हम सिर्फ आर्थिक हितों के लिए ही नहीं, इस देश में ये फासिस्ट तर्ज पर जिस तरह से अंग्रेज का भूत कहो, हिटलर का भूत कहो, नादिर शाह का भूत कहो, सारे भूत जिन इस सरकार ने जिस तरह से काल JNU में किया, हर जगह जिस तरह से सप्रेस कर रहे हैं मूवमेंट को, लोगों की आवाज़ को, तो इसके खिलाफ ये 8 जनवरी की स्ट्राइक एक हमारे पास एकमात्र रास्ता है, जो हम सरकार पर दबाव बनाकर अपने अधिकारों की रक्षा करना चाहते हैं, रोजगार की रक्षा करना चाहते हैं, इस देश के भी जो संसाधन हैं उनकी हम रक्षा करना चाहते हैं। ये एक नई संघर्ष ये और भी आगे बढ़ेगा निश्चित है, तो हम आप सभी साथियों का सहयोग चाहेंगे कि कल आपके माध्यम से देश की वर्किंग क्लास, और हालांकि हम बड़ी गहराई से स्टेट्स में, डिस्ट्रिक्ट्स में, यूनिट्स में, गांव स्तर पर हम इस हड़ताल के संदेश को ले गए, लेकिन फिर आपके माध्यम से ये संदेश कल चैनल्स में और प्रिंट मीडिया में आए, ये हमारी आपसे आशा भी है और गुजारिश भी है। आपको इसी धन्यवाद के साथ मैं अपने बात राजीव को दे दीजिए। इस तस्वीर की मुख्य बात यही है कि दोबारा और भी बड़ी ताकत के साथ मोदी सरकार आई तो पहली चीज तो उसने मंदी पैदा करी, और जो बेरोजगारी पिछले 45-50 साल में पहले टॉप पे थी वो बेरोजगारी और बढ़ाई। मंदी इसलिए थी क्योंकि लोगों के पास खरीदने के लिए नहीं, तो लोगों के जेब में पैसा डालने के बजाय इस मंदी का फायदा भी इस देश के कॉरपोरेट अंबानी अडानी जैसे लोगों को मिला, इनके ऊपर पैसे की बरसात की गई मंदी से देश को बचाने के। और दूसरी तरफ से हमने देखा कि और भी बड़ी ताकत के साथ आने के बाद इन्होंने जबरदस्त तरीके से मजदूरों के अधिकारों पर हमले किए, एक के बाद एक कोड वो संसद में पास करा रहे हैं, जितने भी दमनकारी कानून थे उन्हें और मजबूत कर रहे हैं। और आप देख ही सकते हैं इसे कल JNU में जो हुआ, इससे पहले NRC और CA के खिलाफ जो मूवमेंट चल रहे हैं उनके ऊपर जिस तरह से इन्होंने दमन ढाया, गोलियां चलाई, तो पूरा एक दमन का फासिस्ट राज एक ये स्थापित किया है। और सबसे ज्यादा राष्ट्रवाद की बात करने वाली ये सरकार, डंका बजाने वाली सरकार, आज देश की तमाम नेशनल प्रॉपर्टी, राष्ट्र संपत्ति को बेचने पर तुली हुई है। आपने देखा ही किस तरह से 100% FDI, रेल, डिफेंस जैसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्योगों में, संस्थानों में भी उन्होंने लागू कर दिया है। तो खैर, हम जो ये
हड़ताल करने जा रहे हैं 8 जनवरी को। ये बहुत ही एक क्रूशियल टाइम पे हो रही है, जब पिछले 6 महीने से आप देख रहे हैं कि मजदूरों के विभिन्न हिस्से आंदोलनों पे हैं, हड़तालों पे हैं, बैंक की हड़ताल, डिफेंस की हड़ताल, आपकी कोयला हड़ताल, ये तमाम सेक्टर्स की हड़ताल हुई, तमाम किस्म के मूवमेंट चल रहे हैं, स्कीम वर्कर्स की जहाँ तहाँ मूवमेंट चल रहे हैं, तमाम असंगठित मजदूरों के मूवमेंट चल रहे हैं, दूसरी तरफ छात्रों के फी हाइक को लेकर मूवमेंट चल रहे हैं, किसानों के कर्ज माफी को लेकर मूवमेंट चल रहे हैं, और अभी जब हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो हम देख रहे हैं पूरे हिंदुस्तान में एनआरसी और सीए के खिलाफ, इस पैकेज के खिलाफ देश के छात्र, बुद्धिजीवी, महिलाएं, तमाम तबके इसमें उतरे हुए हैं। ये सही बात है कि ये ऐसे समय में एनआरसी लाया गया, सीए लाया गया, जब ऑलरेडी बुनियादी मुद्दों पर आंदोलन चल रहे थे और इनसे ध्यान हटाने की पूरी कोशिश की गई, लेकिन ये सरकार जो अधिकार हमारे छीन रही है वो हमारी नागरिकता भी छीन रही है, और आज मजदूर वर्ग आंदोलन के लिए भी एनआरसी और सीए की खिलाफत करना, उसकी वापसी की मांग करना, ये हमारी जो हड़ताल की तैयारियां हैं उसका भी एक मुख्य मुद्दा ये बन गई है। तो हमारी ये जो हड़ताल है, ये जो पूरा आंदोलन पिछले 6-7 महीने से विभिन्न तबकों का चल रहा है, इसी इस पूरे आंदोलन को और आगे बढ़ाने और मजबूत करने का काम करेगी, उसमें एक मील का पत्थर ये हड़ताल साबित होगी। और हम फिर से एक बार इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से तमाम हिस्सों, हम जानते हैं ग्रामीण बंद का कॉल दिया गया है, ग्रामीण भारत का बंद का कॉल दिया गया है, यूनिवर्सिटी बंद का कॉल दिया गया है, तो हम इन तमाम जो सेक्शन है सोसाइटी की, मेहनत का शवाम, उनसे फिर से हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इस हड़ताल में पूरी ताकत के साथ शामिल होने की अपील करेंगे और इस हड़ताल को एक ऐतिहासिक हड़ताल बनाने और इस हड़ताल के जरिए इस आंदोलन को और तेज करने की अपील करेंगे। धन्यवाद। सबसे पहले मैं यहाँ पर उपस्थित सभी मीडिया कर्मियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। साथियों, आज केंद्र सरकार की आर्थिक नीतियां और मजदूर विरोधी नीतियों की वजह से हमें मजबूर होकर 8 जनवरी की हड़ताल पर जाना पड़ रहा है। जिस तरह ये सरकार श्रम कानूनों को बदलकर 44 कानूनों को 4 कोर्ट में लाकर श्रमिकों के साथ धोखा किया है, श्रमिकों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, इसको लेकर हम सभी ने निर्णय लिया है कि हम सब लोग 8 जनवरी की हड़ताल पर जाएंगे और ये हड़ताल पूरे देश के अंदर होगी साथियों। और इस देश हड़ताल के अंदर कम से कम 25 से 30 करोड़ मजदूर साथी, आम आदमी हड़ताल पर होंगे और इस हड़ताल में हमारे हर सेक्टर के लोग, चाहे कोल माइंस के हैं, चाहे रेलवे के हैं, चाहे बैंक कर्मचारी हैं, LIC के कर्मचारी हैं, इवन छात्र संघ, छात्र भी हमारे साथ होंगे, किसान भाई भी हमारे होंगे, तो ये हड़ताल एक ऐतिहासिक हड़ताल होने जा रही है इस बार। और जिस तरह ये सरकार हमारे छात्रों के ऊपर, छात्र संगठनों पर ये हमले करवाए जा रहे हैं, जिस तरह ये उनको मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, गोलियां चलाई जा रही हैं उनके ऊपर, जैसा कि अभी कल शाम को JNU के अंदर हुआ, बहुत ही निंदनीय घटना है, लेकिन ये सरकार कोई ठोस कदम उठाने को राजी नहीं है। इस तरह हालात ये हैं कि देश के अंदर अराजकता का माहौल बना हुआ है। ये सरकार जब से आई है, इस सरकार को कोई भी काम नहीं है, सिर्फ कानून के अंदर अमेंडमेंट करना और लोगों को उनके मुद्दों से, जो रोजगार के मुद्दे हैं, काम के मुद्दे हैं, एजुकेशन का मुद्दा है, उन मुद्दों से भटकाकर लोगों को दूसरे मुद्दों में, धार्मिक मुद्दों में लाकर इस सरकार ने उलझा दिया है कि आज इस सरकार का सिर्फ ये काम रह गया है कि देश के लोगों को परेशान करना, CAA लाकर, NRC लाकर, NPR लाकर
एक दूसरे को उलझाया जा रहा है नागरिकता साबित करने के नाम पर, लोगों से पूछा जा रहा है, लोगों को बरगलाया जा रहा है। इस तरह का हालात बहुत ही खराब है। सिचुएशन ये है कि ये सरकार हम लोगों से पहले कोई बात नहीं करती है, और जब कानून बन जाता है तो उसके बाद हमारे लेबर मिनिस्टर साहब मीटिंग बुलाते हैं। सब कुछ करने के बाद मीटिंग बुलाई जाती है और मीटिंग में हमसे पूछा जाता है, और उसके बाद उस पर भी कोई ठोस जवाब नहीं मिलता है उनका। सिर्फ मीटिंग बुलाई जाती है फॉर्मेलिटी के लिए कि हमने ट्रेड यूनियंस की मीटिंग बुलाई है। तो ये सरकार का जो रवैया है बहुत ही खराब रवैया है, मजदूर विरोधी रवैया है। इसलिए हम सभी संगठनों ने मिलकर ये निर्णय लिया है कि हम 8 जनवरी की हड़ताल को कामयाब बनाएंगे। मैं इसी के साथ अपनी बात खत्म करता हूँ।